इसमें क्या होगा? चलो मम्मी से बोलता कैची दो मम्मी। रबरी शूज गाइस, पहले मैं ये पट्टी निकाल देता, चूजे जरूरत के नहीं पड़ेगी। मम्मी दादी की मैं इधर कचरा करूँगा तो आपको ये वाले शूज कैसे लगे तो आपको बाय करना है क्या? मैं वीडियो में आपको लिंक देता और ये जूते ऐसे भी होते और ऐसे भी। गाइस चलो गाइस, ये देखो ये इतना अच्छा जूता है, मैं इसको रेट नहीं कर सकता। चलो ये पहनिए, ये टाइट है उसको। मैं ये आपको पहन कर दिखाता हूँ। अभी इसको मैं